अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बीफ के कोफ्ते बनाने बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन 1 पाउंड से थोड़ा कम जो है मेरा लीन ग्राउंड बीफ है, कीमा। और मैं इसके अंदर जो चीज़ें डालूंगी मैं आपको बताती हूँ। मैं आपको 2 स्टेजेस में बताऊंगी कि पहले तो मैं कोफ्ते बनाऊंगी, इसके बाद मैं उसका जो करी है वो बनाऊंगी। तो मेरे पास 2 टेबल स्पून जो है ये चने हैं भुने हुए, इनको मैं इसमें पहले ग्राइंड कर लूँगी। और ये 1 टेबल स्पून जो है खसखस है, इसको मैं इसमें डाल दूँगी। तो अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं, क्योंकि खसखस जो है वो कोफ्ते में मुंह में आती है, तो इसलिए इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता। इसका पेस्ट बनाऊँगी। ज़्यादा नहीं, इसलिए कि अभी हमें कीमे को ग्राइंड करना है, तो हमें ज़्यादा करेंगे तो कीमा जो हमारा उसकी पतला ना हो जाए। तो ये जो है ये भी इसमें चला गया। तो ये कोफ्ता ये इसमें चला गया। इससे मैं 1 टीस्पून जो है अदरक डालूंगी। मैंने आधा बचा के रखा है, वो मैं करी में डालूंगी। और 1 टीस्पून जो है मैं इसमें लहसुन पिसा हुआ डालूंगी। और मैं इसमें ये 4 जो हैं, ये मैंने हरी मिर्च के 4 पीसेस हैं, वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। तकरीबन 1 इंच हरी मिर्च, आप समझने इतनी है। और ये मैंने इसके अंदर ना प्याज चली गई चॉप की हुई। इससे मेरा घर का जो पिसा हुआ गरम मसाला है 1 टीस्पून, वो मैंने वो डाला है। इसमें सब कुछ है सिवाय सफ़ेद ज़ीरे के। ये मैं सफ़ेद ज़ीरा जो है वो गरम मसाला में यूज़ नहीं करती। ये मेरी पिसी हुई जो लाल मिर्च है वो चली गई। ये थोड़ा सा हमने 1 टीस्पून जो है, 1 टीस्पून लाल मिर्च है, 1 टीस्पून जो है मैंने पिसा हुआ धनिया इसमें डालना है। ये थोड़ा सा नमक, मैंने कोफ्तों को चॉपर में ग्राइंड कर लिया है। देखें कैसा हो गया इसका, सब मसाले जो हैं यकजान हो गए। और अब हम इसको जो है रख देते हैं, ताकि सारे फ्लेवर्स जो हैं इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। तो हम इसको बाद में जब मैं जब करी में डालूंगी, जब मैं आपको बताऊंगी कोफ्ते बनाऊंगी, जब मैं करी का रखा है मसाला। ये मेरे पास 1 टीस्पून वही मिर्चें हैं पिसी हुई। ये मेरे पास 1.5 टीस्पून जो है ये पिसा हुआ धनिया है। ये मेरे पास तकरीबन 1 टीस्पून गरम मसाला है, थोड़ी सी हल्दी है, थोड़ा सा नमक है। नमक मैंने ऑलरेडी इसमें डाला हुआ भी है, तो मैं ज़्यादा नहीं डाल रही, अगर बाद में कम हुआ तो डाल देंगे। ये मैंने ब्राउन प्याज कर ली थी मीडियम साइज़ की, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया, पेस्ट इसका बना लिया है। तो मैं इसमें कोई भी चीज़ जो है वो जो गरम मसाले मैं साबुत नहीं डालती, क्योंकि करी के लिए तो मैं हमेशा पिसे हुए डालती हूँ। ये मेरा लहसुन है पिसा हुआ, आधा मैंने कोफ्ता में डाला था, आधा मैंने करी के लिए छोड़ दिया है। और ये मेरा जो है ये जिंजर है। ये मेरे पास तकरीबन आधा कप जो है वो दही है, मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। और ये प्याज जो मैंने रखी है काट के, इसके अंदर मैंने पुदीना मिलाया है और हरी मिर्चें बारीक कटी हुई। इसको मिक्स करके जब हम कोफ्ते बनाएंगे तो मैं कोफ्तों की फिलिंग इससे करूँगी। चलें फिर हम कोफ्ते बनाते हैं, शुरू करते हैं। मेरा पैन गरम हो गया है, अब मैं इसमें ऑयल डाल रही हूँ। ज़्यादा इसलिए नहीं डालूँगी कि इसमें प्याज के अंदर ऑलरेडी ऑयल है, उसमें फ्राई की थी, तो उसको मैं ज़रा थोड़ा कम डालूँगी। तो मैंने इसमें डाल दिया अब अपना प्याज, अब मैंने ऑयल डाल दिया।
फ्राई करेंगे पहले। थोड़ा सा इसमें पानी डाल रही हूँ और अब मैं प्याज जो है मैं सबसे आखिर में डालूंगी। मैं इसमें दूसरे मसाले डाल रही हूँ। ये मेरे पास हल्दी है, आधा टीस्पून मैं लिए, ज़्यादा नहीं ली। ये थोड़ा सा मैंने नमक जो था वो दिया है, आधा टीस्पून होगा ये भी। और ये मेरी ऑलमोस्ट 1 टीस्पून जो है पिसी मिर्चें हैं। ये 1 और आधा टीस्पून जो है वो मेरा पिसा हुआ धनिया है। और ये हमारा गरम मसाला, ये सब इसके अंदर चलेगा। मैं थोड़ा इसमें पानी मिक्स कर दूंगी। चलिए, मसाला हम ऑलमोस्ट हमारा हो गया है। मैंने इसमें अभी योगर्ट नहीं डाला है, दही नहीं डाला। मैंने दही डाल दिया लेकिन प्याज नहीं डाली, क्योंकि प्याज और जो दोनों मिल जाते हैं तो बहुत वो छींटे उसमें बहुत उड़ते हैं। तो मैं अब आप कोफ्ते बना रही हूँ, मैं आपको बताती हूँ। कोफ्ते मैं इसमें डाल दूँगी बना के। इसमें तकरीबन 10 से 12 कोफ्ते बन जाएंगे आपके। अगर आप चाहें तो अगर आपको ज़्यादा बनाने हैं तो आप उनको डबल भी कर सकते हैं। जो भी चीज़ें हैं उसके हिसाब से आप डबल कर दें तो आपके ज़्यादा बन जाएंगे। तो मैं चूँकि कम बना रही हूँ तो इसलिए मेरे तो हम ऐसे ऐसे करके कोफ्ते बना लेंगे। हमारे कोफ्ते तैयार हो गए। अब इसमें बस मसाला पूरा बिल्कुल भून गया है। इसके अंदर आप देखेंगे बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो मैं जो है इसके अंदर अपने कोफ्ते डाल दूँगी। ये हमारे 10 कोफ्ते बने। 1 पाउंड से थोड़ा कम कीमा था उसके, तो इसी हिसाब से आप अंदाज़ा लगा रहे हैं। आपको ज़्यादा बनाने हो तो आपको 2 पाउंड में जो आपके 20-25 बनेंगे। तो मसाला भी आप दुगना कर लीजिएगा जैसे भी आपको बनाना, वैसे आपको आइडिया हो जाएगा कितने। अब मैं इसको बिल्कुल लो हीट कर दूँगी और मैं इसको छोड़ दूँगी अभी, ताकि कोफ्तों का पानी भी निकलेगा। प्याज मैं अभी डाल दूँ इसके अंदर। इस पर मैं प्याज डाल दूँगी। ये दही का जो है वो ख़त्म हो गया, वरना दही और प्याज बहुत मैश करते हैं, बहुत ही ज़्यादा। चलिए, ये ऑलमोस्ट हमारे कोफ्ते हो गए। मैं थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा बिल्कुल ज़रा सा बॉयल पानी मैंने डाला है। हम इसको डिश आउट कर लेंगे। यार, एक कोफ्ता भी नहीं टूटा, अंदर से पूरे अच्छी तरह पक गए हैं। मैं इसमें अंडे डाल देती हूँ। वैसे मुझे अंडे कोफ्तों के साथ बहुत पसंद भी हैं। तो ये हमारे कोफ्ते हो गए। ये हमारी थोड़ी सी इस पर एक कोफ्ता भी नहीं टूटा, एक बिल्कुल भी ज़रा सा भी इसके अंदर।
आप बनाइएगा। अगर आपको अच्छे लगे, यकीनन आपको अच्छे लगेंगे, तो आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और मेरे चैनल को लाइक करना नहीं भूलिएगा, ताकि आपको मेरी नई वीडियो जो है वो सबसे पहले मिले। और अपनी दुआओं में याद रखिएगा।